वेलकम टू माय चैनल स्प्रेड स्माइल। आज मैं आप लोगों के लिए मास्टर लॉक चैलेंज लेकर आई हूँ और मेरे व्यूअर्स की रिक्वेस्ट थी कि मैम प्लीज मास्टर लॉक चैलेंज वीडियो अपलोड करिए। तो उन सबकी डिमांड पे मैं आप लोगों के लिए अपने बेटे के साथ मास्टर लॉक चैलेंज लेकर आई हूँ। यू आर रेडी फॉर मास्टर लॉक चैलेंज? हाँ। ओके, तो ये हमारे जीतूंगा तो नहीं। तो इनका कहना है कि जीतेंगे यही, जैसे लास्ट चैलेंज में भी ये जीतते आए हैं। तो क्या आप कॉन्फिडेंस है इस बार हम जीत गए? तो कुछ नहीं, तो कोई बात नहीं, ये मम्मा से पंगा नहीं लेते हैं। गुड थिंग, इनको पता है मम्मा मम्मा है और बेटा बेटा ही रहेगा। वेरी गुड, चलो स्टार्ट करते हैं। और अगर आप लोगों ने मेरा चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज उसको जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं और आप तक अच्छी अच्छी वीडियोस पोस्ट करूं तो आपको मिल सके। तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। और हम ये गेम स्टार्ट करते हैं। इसमें हम 4 राउंड्स रखेंगे, चार बार ये और 4 बार मैं जो हूँ। 4 राउंड हम लोग आपस में खेलेंगे। ओके, चलो स्टार्ट। तो पहले इन्हीं को लॉक करते हैं। ये देखते हैं कि कितने पावरफुल हैं। और आपका क्या कहना था? मैं ही जीतूंगा। क्या कहना? मैं ही जीतूंगा। इनका कहना है कि मैं जीतूंगा। चलो देखते हैं। ये देखिए, मैं इनको लॉक कर रही हूँ अपनी फिंगर्स में। तो 20 तक काउंटिंग होगी। ओके, 1 2 3। बस अभी खुल जाएगा, बस खुल जाएगा। रुको ना, खोल के दिखाओ, खोल के दिखाओ। 2 3 4 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 बच गया। तो ये वाला चैलेंज तो 18 में खोला है ना आपने। अब ये देखते हैं कि इस राउंड में मैं कितनी बार में खोल पाती हूँ लॉक चैलेंज। ओके, चलो नेक पे रखना, नेक पे, नॉट इन माय हैंड। ओके, चलो काउंटिंग अब आपने करनी है। आपने लॉक करा है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। नहीं खोल पाई अब। तो मैं तो खोल नहीं पाई हूँ। तो 18 में आपने खोला था तो 1 पॉइंट आपका हो गया है और मैं ही 0 जीतूंगा। अगर आप मेरे YouTube चैनल पे नए हैं तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं आप तक और अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंचा सकूं। और हम छोटू के साथ थोड़ी मस्ती हो जाए, क्योंकि हमारे भी शोल्डर दर्द होने लगे हैं। ये चैंपियन जो है ना, बड़ी कस के पकड़ता है। मेरी उंगली ऐसे मोड़ देता है कि बिल्कुल ही बस टूटने वाली। तो छोटू स्टार्ट। चलो 1 2 3 4 5। अरे ये छोटा बेबी तो जीत गया है। तुम मम्मा को कैसे पकड़ोगे? तुम मम्मा को ऐसे पकड़ोगे? ऐसे? चलो खोलो। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। दर्श जीत गया। तो तुम जीत गए हो, विन हो गए हो ना। आओ इधर आओ, विनर इधर आइए। आप विनर हो गया। कौन जीता, मम्मा या ये बेटा? कौन जीता है? बेटा। आइए सर। तो अब यहाँ हम सेकेंड राउंड के लिए रेडी है। तो रेडी हो चैंपियन? ठीक है। तो ये चैंपियन रेडी है। तो देखते हैं कि ये मेरा लॉक खोल पाता है, नहीं खोल पाता है। अच्छा, रेडी हो गंगेश? चलो तो काउंटिंग मैं करूंगी। रुको 1 मिनट, लॉक कर देते हैं। चलो स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8
10 हो। तो 10 में जो था ये मेरे लॉक के बाहर हो गए हैं। तो अभी मेरी टर्न है और इन्होंने मेरा थंब जो है बिल्कुल ही वो कर दिया है। चलो स्टार्ट। 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 गुदगुदी करूंगी, मैं गुदगुदी करूंगी, गुदगुदी करूंगी। 10 11 12 13 14 15 16 19। तो मैं 19 में जो हूँ लॉक के बाहर हूँ। तो अब तुम कितने में आ गए थे? 10 में ना? ये 10 में और मैं 19 में। तो अब हमारा थर्ड राउंड स्टार्ट होने वाला है। तो देखते हैं थर्ड राउंड में कौन जीतता है। फर्स्ट राउंड ये जीते, सेकंड राउंड ये जीते हैं और मेरे पॉइंट 0 है और इनके 2 पॉइंट्स इनकी तरफ है। तो 2 पॉइंट्स हैं आपके पास। देखो आप 2 पॉइंट 2 चांसेस मेरे पास बची है। ओके देखते हैं कौन जीतता है। स्टार्ट करें थर्ड राउंड। हाँ रुको 1 मिनट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18। तो अब ये जो है 18 पॉइंट पे 2 बार आउट हो चुके हैं। तो अब मेरी टर्न है। ये हमारा थर्ड राउंड था है ना? तो तीसरी बार ये है। अब मेरी टर्न है कि देखिए मैं जीतती हूँ कि नहीं जीतती हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। तो इसमें मैं जीती हूँ क्योंकि तुम 18 पॉइंट पे निकले थे ना बाहर और मैं 15 में निकली हूँ। तो इस राउंड में मैं जीती हूँ। ओके चलो ये हमारा अब लास्ट चैलेंज है। लास्ट राउंड है। लास्ट चैलेंज का 4th राउंड है। तो ये बताओ कि कौन जीतेगा? मैं अगर मम्मा जीत गई तो चॉकलेट खिलाओगे कि नहीं खिलाओगे? नहीं खिलाओगे? ठीक है फिर हम भी तुम्हें नहीं खिलाएंगे। नहीं खिलाएंगे। खिलाओगे? ठीक है। इस हाँ। राउंड में जो जीतेगा, मम्मा जीतेगी तो तुम्हें चॉकलेट देगी, तुम जीतोगे तो मम्मा को चॉकलेट दोगे। ओके चलो स्टार्ट करते हैं। ये हमारा लास्ट राउंड है। देखते हैं कौन जीतता है इसमें। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16। वो 16 में तुमने लॉक खोल लिया था। तो अब मेरी टर्न है। ये लास्ट राउंड की। रुक जाओ मेरी लेग भी दर्द होने लगी है। 2 मिनट वेट करो। चलो ठीक स्टार्ट। 16 में तुमने वो चलो अब ये लास्ट राउंड है। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। ओफो चलो मैं जीत गया फिर से। तो ये फिर से जीत गए हैं। तो अब ये है कि हमारे बीच जो 4 राउंड्स हुए थे उस 4 राउंड्स में 3 बार ये विन है और 1 बार मैं विनर हूँ। तो हमारे विनर के लिए क्लैपिंग हो जाए।
ये हर बार तुम जीत क्यों जाते हो चैलेंज वीडियो में? हाँ ऐसे ही। ऐसे कैसे जीत जाते हो? तो ये मेरा बच्चा जो है बहुत पावरफुल है, ठीक है ना, मम्मा का बहुत पावरफुल बॉय है ये। ओके, होप व्यूअर्स आपको ये वीडियोस मेरी पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें। थैंक यू सो मच। टिल देन बाय बाय।